हाय फ्रेंड्स, एबी के गुड फॉर्म में आपका स्वागत है। मैं अभिनव कुमार कुशवाहा। मैं आपको बताया फ्रेंड्स, एक बीटल नस्ल का मेरे पास बकरा है जिसे सर्दी है, खांसी है, जुकाम है, वो ठीक नहीं हो रहा है फ्रेंड्स। तो अब हम दवा की ओर चले हैं, इंजेक्शन की तरफ। मैं आज आपको उसे इंजेक्शन देके दिखाता हूँ फ्रेंड्स, जो कि सर्दी खांसी को कैसे ठीक किया जाए। मैं वो इंजेक्शन आपको देके दिखाता हूँ फ्रेंड्स कि कौन कौन सा इंजेक्शन बकरियों में लगाना चाहिए जो कि उसका सर्दी खांसी ठीक हो जाए फ्रेंड्स। बहुत सारे नुस्ख मैंने अपनाया लेकिन नहीं ठीक हुआ फ्रेंड्स, तब अब मैं इंजेक्शन की तरफ बढ़ता हूँ फ्रेंड्स। यही वो बकरा है फ्रेंड्स, देख लीजिए, ये बीटल नस्ल का, इसे सर्दी खांसी है, ये ठीक नहीं हो रहा है फ्रेंड्स। ये जो बकरा दिख रहा है, उठ ये देख लीजिए, इसे सर्दी खांसी है, ये ठीक नहीं हो रहा है फ्रेंड्स। अब मैं इसे इंजेक्शन दूंगा। इंजेक्शन दे करके मैं इसे ठीक करने की कोशिश करता हूँ फ्रेंड्स। इंजेक्शन में देखिए मैं क्या क्या दूंगा, दिखा दूँ। ये देख लीजिए फ्रेंड्स, इंजेक्शन में है ये मेलोनेक्स प्लस है फ्रेंड्स, और एक ये टेक्सॉल है 1000। ये देखिए मैं नज़दीक से दिखाता हूँ। ये देख लीजिए फ्रेंड्स, ये नज़दीक से दिखाने की कोशिश करता हूँ फ्रेंड्स। ये देख लीजिए टेक्सॉल है, 1500 mg लेना चाहिए था फ्रेंड्स, लेकिन नहीं मिला तो हाफ देंगे उसको। और ये देख लीजिए मोनोलेक्स प्लस है, और मैं अभी आपको दे के दिखाता हूँ फ्रेंड्स। ये देख लीजिए फ्रेंड्स, मैं इसको खोलता हूँ। खोल करके मैं इसे निकाल लेता हूँ बाहर फ्रेंड्स। देख लीजिए, जो कि फ्रेंड्स इसे मैं 3 ml के करीब दूंगा। ये देख लीजिए फ्रेंड, मैंने निकाल लिया हूँ और इसे मैं लगाता हूँ। ये देख लीजिए फ्रेंड, इसे लगा दिया और मैं दूसरा लगा के दिखाता हूँ, टेक्सॉल। ये देख लीजिए, उसमें 2 दवाइयाँ होते हैं फ्रेंड्स। ये देख लीजिए, मैं इसे दोनों को मिक्स करके मैं फिर दिखाता हूँ फ्रेंड्स। ये देख लीजिए फ्रेंड, कभी भी दूसरा इंजेक्शन लगाने से पहले ये नीडल आप अपना उसका चेंज कर लें। नीडल कम से कम ज़रूर चेंज करें फ्रेंड्स, एक नीडल से ज़्यादा सुई ना दिया करें। देख लीजिए, मैं नीडल चेंज कर लिया हूँ। अब मैं इसे मिक्स करके फिर मैं दिखाता हूँ फ्रेंड्स। देख लिए फ्रेंड, ये घुल चुका है। अब मैं इसे निकाल लेता हूँ। ये देख लीजिए, मैं इसे करीब 2.5 ml के करीब दूंगा फ्रेंड, क्योंकि डोज ज़्यादा रहने के कारण ज़्यादा नहीं दे सकते हैं फ्रेंड, इसीलिए इसे मैं 2.5 ml दूंगा। मैं दे के दिखाता हूँ फ्रेंड्स। इसका देखिए फ्रेंड, कभी भी एयर निकाल लेना है अच्छी तरह से, एयर इसमें ना रहे, अच्छी तरह से निकाल लेना है एयर फ्रेंड। चलिए मैं दिखाता, चलो। हाँ, ये देख लीजिए फ्रेंड्स, उस तरफ मेनोलेक्स लगाया था इंजेक्शन, अब इस तरफ जो है टेक्सॉल इंजेक्शन लगा रहा हूँ दूसरा साइड, क्योंकि एक साइड नहीं लगाना चाहिए, 2 इंजेक्शन देना चाहिए फ्रेंड। देखिए मैं दूसरा साइड लगा के दिखाया, इसे पड़ गया है। मैंने 2 इंजेक्शन इसे लगा दिया फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड, अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाय फ्रेंड्स।